अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। छींक की दुआएं। छींकने वाला क्या कहे और सुनने वाला क्या कहे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, प्यारे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, जब किसी को छींक आए तो वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे और सुनने वाला यरहमुकल्लाह कहे, अल्लाह ताला तुम पर रहम फरमाए। और जिसके जवाब में छींकने वाला यहदिकुमुल्लाहु व युस्लिहु बलाकुम कहे, अल्लाह ताला तुम्हें हदायत दे और तुम्हारा हाल दुरुस्त करे। अगर काफिर छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो कहा जाए, यहदिकुमुल्लाहु व युस्लिहु बलाकुम, अल्लाह ताला तुम्हें हदायत दे और तुम्हारा हाल दुरुस्त कर दे। अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम आमीन।